वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल गाइस। और हमारे पास आज आया रेडमी 10 मोबाइल की हालत तो बहुत ही खतरनाक डैमेज हो चुकी है। और ये हमारे पास आया था डिस्प्ले कनेक्टर के लिए, और डिस्प्ले कनेक्टर के बाजू के पार्ट भी इसके डैमेज है, वो भी चेंज करना है। बैटरी वगैरह इसका मदरबोर्ड पड़ा हुआ है, और ये बारीक बारीक जो पार्ट है इस मदरबोर्ड, ये रेडमी 10 मोबाइल के डैमेज है। तो हमें ये स्क्रैप बोर्ड मदरबोर्ड में से निकाल के उसमें डालना है। इसमें बारीक है, हमें भी दिखनी है। ये आपके सामने हम डाल के बता रहे हैं, ताकि कोई ऐसे बोले ना कि आप थोड़ी देर उससे ठंडा होने देते हैं। क्लीन करके दिखाता हूँ ताकि आप भी देखो पार्ट वगैरह बराबर लगाते हैं बिना माइक्रोस्कोप के भी। देखिए पार्ट वगैरह तो सब हमारे बराबर लगे हैं। पार्ट वगैरह तो हमारे सब बराबर लगे हैं। अब इसमें से डिस्प्ले कनेक्टर निकाल के मैं डिस्प्ले कनेक्टर डालना है। चलिए फटाफट अभी इसे भी निकाल लेते हैं। पहले हम ये डैमेज कनेक्टर को निकाल लेते हैं, थोड़ा सा पेस्ट करके इसे क्लीन कर लेंगे, तो बाद में नया सेट कर देंगे। एक ही जो ना वाला निकल रहा है, उसको आराम से निकालना है ताकि कोई पार्ट वगैरह उधर से हले नहीं। ये जूना वाला निकल चुका है। इसे हमने क्लीन कर लिया है, देख सकते हैं आप लोग। अभी हम इसमें नया वाला कनेक्टर लगा देते हैं। हमने मार्केट से नया कनेक्टर मंगाया था। कनेक्टर इसमें जल्दी से आप अटैच कर देंगे, साइड में रख देते हैं। थोड़ा सा पहले पेस्ट लगा लेंगे। ये बहुत ही कमजोर होते हैं, इसलिए इसमें थोड़ा सा कनेक्टर में पेस्ट डाल देंगे तो ये जलता नहीं है। ठीक है, एसएमडी का हीटिंग वगैरह नॉर्मली रखना है। 280 200 300 के लिए से थोड़ी हीटिंग कर देते हैं ताकि लगने में आसानी। ये नए कनेक्टर को बराबर आराम से लगा के ऐसे रख देना आराम से।
चलिए देखते हैं अभी। बैठ तो गया मेरे हिसाब से। थोड़ा थोड़ी देर ठंडा होने देंगे, फिर उसके बाद निकाल के दिखाता हूँ मैं आप लोगों को। ठंडा हो चुका है अभी बोर्ड। अभी हम पहले इसका कनेक्टर चेक कर लेते हैं, कोई किधर लूज तो नहीं। इधर तो बरोबर लग रहा है। कनेक्टर एक बार डालने के बाद चेक करना है, ताकि इधर से लूज ना हो। कभी कभी लूज भी रह जाता है तो फिर डिस्प्ले लगने में दिक्कत आती है। अभी तो फिलहाल सही है एकदम। चलिए अभी आप इसको क्लियर करके दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए अभी क्लियर किया मैंने, थिनर से क्लीन किया। क्लीन करने के बाद देखिए पार्ट भी लग गए चुके हैं और कनेक्टर भी लग चुका है बराबर।